बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नवीद इरशाद डेयरी फार्म की तरफ से। तो सबसे पहले मैं उन लोगों का शुक्र अदा करता हूं जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है और शौक़ से मेरे चैनल को वॉच करते हैं, देखते हैं और लाइक करते हैं। तो नाज़रीन, आज हम हिवाने के बारे में बात करेंगे। हिवाने का जो इन्फेक्शन होता है उसके बारे में बात करेंगे। जैसा कि पहले मैंने आप लोगों को वीडियो में बताया था कि इस मौसम में किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, तो उसी हिसाब से फिर बात करेंगे, क्योंकि आजकल जो है वो इन्फेक्शन हिवाने का बहुत ज़्यादा फैल रहा है। फैल कैसे रहा है और किन लोगों का फैल रहा है, ये हम अभी आप लोगों को बताते हैं। तो नाज़रीन, जिन डेयरी फार्मर हजरात का फार्म जो है वो कच्चे हैं, नीचे से उनका फ़र्श कच्चा है, पक्का नहीं है, वहाँ उस जगह पर इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा हो सकता है, बल्कि है इन्फेक्शन। आज हमारी गाय को भी एक इन्फेक्शन हुआ है, तो अभी हम आप लोगों को दिखाते हैं वो इन्फेक्शन किस तरह का होता है। तो बाज़ औक़ात लोग उसको साड़ू भी कहते हैं। उस इन्फेक्शन को साड़ू कहते हैं, यानी कि हिवाना जो है नीचे से वो सूज जाता है, सख्त हो जाता है, और जिस तरह से वो सूजता है उस थन में से दूध भी ठीक नहीं आता, वो भी फुटकियाँ बन के आता है और स्मेल आती है उसमें से, यानी कि वो दूध पीने के काबिल नहीं होता। तो बाज़ औक़ात जो डेयरी फार्मर हजरात हैं वो ट्रीटमेंट जो है उसकी वो कराते हैं, एंटीबायोटिक्स वगैरह लगवाते हैं, जिसकी वजह से जानवर और बीमार हो जाता है। इन्फेक्शन तो ख़त्म हो जाता है, लेकिन जानवर का दूध कम हो जाता है, सूख जाता है, और उसका जो हिवाना है वो भी सूख जाता है। कुछ जानवर रिकवरी कर लेते हैं, कुछ जानवर रिकवरी नहीं कर सकते। जो तंदुरुस्त हैं जानवर, सेहतमंद हैं, वो तो कर लेंगे, लेकिन जो कमज़ोर जानवर होगा वो रिकवरी नहीं करेगा, उसका हिवाना सूख जाएगा, वो फिर अगले सूबे पे ही जाकर दूध देगा ठीक तरीके से। तो लिहाजा हमें इस चीज़ की बहुत एहतियात करनी चाहिए। जो हमारे फार्म बने हुए हैं उनका फ़र्श जो है वो पक्का होना चाहिए, ताकि कीचड़ वगैरह ना बने। इन्फेक्शन जो होता है वो कीचड़ की वजह से होता है। जब हम गाय की मिल्किंग करते हैं, उसकी चुवाई करते हैं, चुवाई के बाद थन का आगे नथना जो होता है वो कम से कम 10-15 मिनट तक खुला रहता है। चुवाई करने के बाद गाय जो है फ़ौरन जाकर बैठ जाती है, तो वो बैठने से अंदर जरासीम चले जाते हैं, और ये इन्फेक्शन एक और वजह से भी हो सकती है। जो आप लोग खुराक खिलाते हैं जानवर को, वंडा वगैरह खिलाते हैं, जिस वंडे में टॉक्सिन वगैरह ज़्यादा होता है, उसकी वजह से भी ये इन्फेक्शन हो सकता है। और नाज़रीन, हमें इस इन्फेक्शन को दूर करने के लिए कोशिश करें, जो है हमें देसी टोटके करने चाहिए। कोशिश करें देसी टोटके ही करें। अगर देसी टोटकों से आराम ना आए तो फिर मजबूरन हमें एंटीबायोटिक्स लगाने पड़ते हैं। जब ये इन्फेक्शन शुरू हो रहा हो, थोड़ा हो असर इन्फेक्शन का, तब तो ये देसी टोटकों से बिल्कुल ठीक हो जाता है। अगर ज़्यादा हो जाए, बिगड़ जाए, फिर ये एंटीबायोटिक्स के अलावा ठीक नहीं होता, किसी सूरत में ठीक नहीं होता। और जिस जानवर को एक बार हो जाए ये इन्फेक्शन, उसको फिर बार बार होता रहता है। तो आए नाज़रीन, हम आप लोगों को दिखाते हैं ये इन्फेक्शन किस तरह का होता है। और एक और बात, इसका जो देसी टोटका है वो पहले मैं आप लोगों को वीडियो में बता चुका हूँ। 2 वीडियो मैंने बनाई थी, वो पीछे हैं, आप लोग देख सकते हैं। उनका मैं लिंक भी सब्सक्रिप्शन में डाल दूँगा, और मज़ीद मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आप लोगों ने पाया लहसुन लेना है, उसको जो है थोड़ा बहुत छील कर
उसको फिर जो है ना आप लोगों ने दादड़ना है। फिर उसके लहसुन को फिर जो है ना दूध के अंदर तकरीबन आधा किलो दूध हो उसके अंदर डालकर, दूध में डालकर उसकी खीर बना लें। हो सके तो उसके अंदर जो है काली मिर्च भी पीस कर डाल दें। तो ये 3-4 दिन दें, इंशाल्लाह इन्फेक्शन जो है वो दूर हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो नाज़रीन देखते हैं वीडियो में किस तरह हम गाय को मेडिसन देते हैं और इन्फेक्शन किस तरह का है, अभी हम आप लोगों को दिखाते हैं। वीडियो में चलते हैं, अगली वीडियो के साथ मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। नाज़रीन ये देखें, इसको कहते हैं हिवाने का इन्फेक्शन। इस तरह थन सूज जाता है। ये देखें सख्त हुआ हुआ है, इसमें से दूध भी फुटकियों वाला आया है। ये देख सख्त हो गया है, सारी सोजिश है। इसको कहते हैं हिवाने का इन्फेक्शन। अभी हम इसको मेडिसन दे रहे हैं देसी टोटका, वही जो मैंने आप लोगों को पहले बताया था, लहसुन और दूध और साथ पैनाडॉल की गोलियां भी। इसकी वजह से जानवर को बुखार भी हो जाता है और ये वाली टांग भी जो है खींचने लग जाती है, सही तरीके से चलती नहीं है। ये देखें, इसको अब बुखार भी बहुत ज़्यादा हुआ है, कुछ खा भी नहीं रही, घास भी नहीं खाया इसने। इंशाल्लाह इसको दवाई देंगे आज, ये कल तक ठीक हो जाएगी, कल या परसों तक ठीक हो जाएगी बिल्कुल। अभी हम इसको देंगे खीर लहसुन और दूध वाली, अंदर तकरीबन 10 पैनाडॉल की गोलियां डालेंगे। बुखार भी उतर जाएगा और ये इन्फेक्शन भी ठीक हो जाएगा। नाज़रीन ये देखें, ये हमने बनाया है लहसुन और दूध की खीर बनाई है। इसके अंदर पैनाडॉल की गोलियां भी डाली हैं, इसको जो बुखार वगैरह वो भी ठीक हो जाएगा। अभी हम इसको ये पिलाएंगे, ये 3 या 4 दिन हम देंगे, इंशाल्लाह ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी। चल।